यार कल मैं बैठा सोच रहा था कि जब हम स्कूल में होते थे तो हमें क्या फजूल फजूल चीजें पढ़ाते थे। नहीं मतलब उर्दू में हमें पढ़ाते थे कि जी मिर्जा गालिब को आम बड़े पसंद थे। तो यार मैं क्या करूं अगर मिर्जा गालिब को आम पसंद थे। मुझे मेरी क्लास की लाइबा पसंद थी, मुझसे तो कभी किसी ने नहीं पूछा था। और उर्दू में जो शेर व शायरी पढ़ाते थे मतलब कि अजीब व गरीब ही शेर होते थे। नाज की उसकी लब की क्या कहिए पंखड़ी गुलाब की सी है। नहीं मतलब सर को भी मीर तक की मीर की आशिकी की पड़ी हुई है। इधर जो मेरा दिल लाइबा पे आया हुआ है उसकी किसी को भी नहीं पड़ी हुई। और मैथ्स में तो अजीब व गरीब ही सवाल होते थे ना। सवाल क्या होता था, सपोज करें अगर y की वैल्यू 2 है और z की वैल्यू 15 है तो x की क्या वैल्यू होगी।